अच्छा, इसके लिए जो ऐप यूज़ होती है वो है द फिट के नाम से, ये वाली ऐप। इसके अंदर काफ़ी ऑप्शन मौजूद हैं। इसके अंदर सबसे पहले वॉच फेसेस आ जाते हैं, जो कि जिनकी तादाद तकरीबन 100 के करीब है और डिफरेंट किस्म के वॉच फेसेस हैं। उसके अलावा इस ऐप के अंदर आपके पास नोटिफिकेशन की सेटिंग्स आ जाती है। क्रिकेट अपडेट्स के लिए नोटिफिकेशन आ जाते हैं। फाइंड डिवाइस, अलार्म, वर्ल्ड क्लॉक, शटर, ई कार्ड। इसके अंदर आप कोई भी अपनी ऐप की QR कोड सेव कर सकते हैं, जो कि आपकी वॉच पे शो होंगे और आपको आप इसको डिफरेंट जगह पे यूज़ कर सकते हैं। फेवरेट कॉन्टैक्ट्स हैं, ये आपकी ब्लूटूथ कॉलिंग में यूज़ होती है और इस तरह बाकी सेटिंग मौजूद है।